अरे रुको, क्या खेलने जा रहे हैं? तुम्हें पता है ना ऑक्सीजन कितना महंगा है? और पिछले संडे ही तो करवाया था। थोड़े दिन रुक जाओ, बाद में खेलने जाना। चलो अभी अंदर। अजीब सा लगा ना सुन के? हम 2019 में नहीं 2029 में जी रहे हैं। जिस हिसाब से आप नेचर को डेंजर में डाल रहे हैं ना, एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन, उस हिसाब से तो 10 साल बाद हमारी जिंदगी ऐसी ही होने वाली है। हम बच्चों को खेलने के लिए मम्मी पापा की परमिशन नहीं, ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी। ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी। ये साजिशें दिशाओं की, ये साजिशें हवाओं की, नजर मेरी ज़मीन को लगी ना आसमान की, है दर-बदर ये लोग क्यों चले तो बदले में हवा ने सांस ली, अकेलेपन से छेड़ी जब गुफ्तगू, मेरे दिल में आवाज दी, मेरे हाथों वालों के साथ उससे बुरा तो करना है मुझे, कुछ मांगना बाकी नहीं, कुछ मांगना बाकी नहीं, इतना मेरा काफी है। मन धोने जाते हैं, सिर्फ तन धोकर आते हैं। भूले चुके ही से हम अपनी गंगा को मैला करते जाते हैं।